अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू अच्छी शॉपिंग डॉट पी के। अच्छा, अगर आप एक सस्ता गेमिंग कीबोर्ड ढूंढ रहे हैं ना, तो ये जो है ना फायर वुल्फ कंपनी का कीबोर्ड आपको बड़ा ही अच्छा ही ऑप्शन है आपके लिए। मैं आपको उसको चेक करवाता हूँ। बॉक्स आप इसका देख सकते हैं, सिंपल सा इसका बॉक्स है। इसमें ये कुछ कलर आते हैं, लेकिन हमारे पास ये इन कलरों में से कोई कलर नहीं है। मैं आपको चेक करवाता हूँ। ये इसकी कुछ स्पेक्स लिखी हुई है। मल्टीमीडिया कीबोर्ड है ये, बैकलाइट के साथ 3 कलर की इसमें बैकलाइट है। कलर हमारे पास जो है मौजूद है वो है इस वक्त ब्लैक और वाइट में। मैं आपको इसकी लाइटिंग भी चेक कराता हूँ। ये मेम्ब्रेन कीबोर्ड है, इसका साउंड मैं आपको चेक करा दूँ। इसमें ज़रा आवाज़ जो है वो बहुत कम होती है कीज़ के अंदर। करीब से भी चेक करवा देता हूँ। ये हमारे पास USB प्लग में आता है। मैं इसको प्लग करके आपको इसकी लाइटिंग भी चेक करा देता हूँ। ये मैंने इसको प्लग इन कर दिया है। लाइटिंग आप इसकी देख सकते हैं। इसमें 3 कलर है हमारे पास। एक तो रेड है, ये ब्लू है, और फिर उसके बाद हमारे पास ये पिंक कुछ पर्पल टाइप कलर है। और अगर आप इसको इफेक्ट डालना चाहते हैं इस कलर के अंदर, तो आप FN प्रेस करके ये की दबाएंगे तो ये ग्लो इफेक्ट, ग्लो इन ग्लो आउट इफेक्ट जो है वो करेगा तीनों कलर के अंदर। तो कीबोर्ड जो है वो बहुत ही अच्छा कीबोर्ड है, रीज़नेबल कीबोर्ड है। और प्राइस इसकी जो है ना बड़ी ज़बरदस्त प्राइस है। ये हम आपको सिर्फ और सिर्फ 2000 रुपये में दे देंगे कीबोर्ड। और कीबोर्ड जो है वो आपके सेटअप पे लगा हुआ अच्छा हो जाएगा। अगर आपके पास बजट कम है और मैकेनिकल कीबोर्ड आप अफोर्ड नहीं कर सकते, तो ये कीबोर्ड जो है ना बड़ी बेस्ट चॉइस है आपके लिए, सिर्फ और सिर्फ 2000 रुपये में।